हेलो गाइस, तो हमारे पास एक्सेस आया था BS6 मॉडल। एक्चुअली गाड़ी इसके लिए आता है कि इसके इंजन से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था, तो ये हमारे पास आए थे भाई कि भाई इसका साउंड क्लियर करके दे दो। तो हम लोग अभी इसका जो इंजन है वो ओपन करने वाले हैं और इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, कितना खर्चा आता है और क्या क्या डालने वाले हैं, सब इस वीडियो में बताएंगे आपको हम लोग। और जैसे कि देख सकते हैं इसका जो इंजन का साउंड है ये भी सुनाएंगे आपको। जैसे कि देख सकते हैं इंजन से साउंड आ रहा है। अभी हम लोग इसको ओपन करेंगे और बताएंगे क्या इसमें दिक्कत था, क्या प्रॉब्लम था, ठीक है। तो जैसे कि देख सकते हैं इसको अगर इंजन ओपन करना है तो इसका एक्सीटर का केबल वगैरह सब साइड में करना रहता है और ये सब पूरा वायरिंग ये सब देख सकते हैं सब अलग करना पड़ रहता है। इसके अलग होने के बाद ही इसका इंजन वो फिर खोल सकते, पूरा साइड में कर सकते हो। देख सकते हो टोटल इसका वायरिंग अलग किया हम लोग ने। तो जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने इसका इंजन पूरा नीचे लिया, इसको पूरा ओपन करने वाले इसको। तो जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने इसको पूरा ओपन किया और ओपन करने के बाद जो प्रॉब्लम मिला हमको, जैसे कि देख सकते हैं पिस्टन है ना, यहाँ से पूरा देखो ये लाइन आ गया, घस गया पूरा, इसकी वजह से आवाज़ आ रहा था इसमें। और हम लोग अभी इसका जो ये ब्लॉक पिस्टन पूरा चेंज करने वाले हैं टोटली। तो इसका ये साउंड पूरा क्लियर हो जाएगा। और इसका जो दूसरा था जो इसका वॉल ये लैपिंग करेंगे और नया डालेंगे वॉल, मतलब ये जूना वॉल नहीं रहेगा, नया वॉल डालने वाले इसमें हम लोग। तो जैसे गए देख सकते हैं हम लोग ने जो वॉल है ये नया डाला है वॉल। और इसका जो पूरा देख सकते हैं सामान ये पूरा क्लीन किया पेट्रोल से, पूरा वॉश करके हम लोग। और ये देख सकते हैं ब्लॉक पिस्टन, ये ब्लॉक पिस्टन भी हम लोग ने नया लाया। ये देख सकते ओरिजिनल ब्लॉक पिस्टन है ये। अभी हम लोग इसमें इंस्टॉल करने वाले हैं। तो जैसे क्या देख सकते हैं हम लोग ने इसका फाइनली काम कर दिया इंजन का प्रॉपरली। और अभी इसका हम साउंड सुनाएंगे आपको। ये अभी खुला है करके थोड़ा बहुत साउंड कर रहा है। अभी हम लोग इसको पैक करेंगे और एक वीडियो डालेंगे उसका, तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका पूरा एकदम फाइनली हम लोग ने एकदम प्रॉपरली काम किया है करके। तो जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने एक्सेस का इंजन का पूरा फाइनली काम कर दिया। अभी जो इसके इंजन का साउंड है वो सुनाएंगे। देख सकते हैं जैसे कि पूरा स्मूथ कर दिया इसको।